हेलो व्यूअर्स, वेलकम बैक टू आवर चैनल इंडियन यूट्यूबर आयादान आबू। आज मैंने बनाने जा रही हूँ कफ सर्दी खांसी के लिए होममेड काढ़ा एंड होममेड कफ सिरप। कफ सर्दी खांसी के लिए मैंने होममेड सिरप बनाऊंगी। बहुत ही फायदेमंद होता है ये सिरप होममेड, क्योंकि मैंने खुद ट्राई किया, बहुत ही अच्छा। इसलिए मैं आप लोगों के साथ शेयर करने जा रही हूँ। देखिए कैसे बनाती हूँ मैं। होममेड सिरप बनाने के लिए मैंने लिए तुलसी पत्ता 4-5, कुछ लौंग लिया और हाफ टी स्पून कलौंजी, काली मिर्च, ब्लैक पेपर और हाफ टी स्पून हल्दी पाउडर और हाफ टी स्पून अजवाइन और जस्ट स्लाइट काली नमक लिया मैंने, ब्लैक नमक। अब मैं छोटा साइज का अदरक को मैं इस तरह से पीस लिया बड़ा बड़ा साइज में, और 2-3 इलायची लिया मैंने, और 2-3 इलायची। अब मैं बनाऊंगी, देखिए। अब मैं इस तरह एक बर्तन लिया और एक बड़ा सा गिलास में पानी लिया, 1 गिलास पानी। इसको मैं बॉईल करने के लिए दूंगी। मैंने 1 गिलास पानी लिया, पानी में के अंदर गैस ऑन कर दिया, पानी का अंदर डाल दूंगी। ये है ब्लैक पेपर, मतलब गोल मरीच, काली मरीच, और कुछ लौंग, अदरक। अब डाल दूंगी कलौंजी, मतलब काला जीरा। अब डाल दूंगी अजवाइन, यह है अजवाइन, जस्ट स्लाइट ब्लैक सॉल्ट। अब डाल दूंगी तुलसी पत्ता, तुलसी पत्ता भी बहुत ज़रूरी होता है। अब डाल दूंगी इलायची, इलायची को मैं तोड़ के डाल दूंगी। देखिए पानी का उबाल आ गया। अब ये है इलायची, मैं तोड़ लिया, इलायची डाल दिया मैंने। अब डाल दूंगी हाफ टी स्पून हल्दी पाउडर। हल्दी पाउडर भी बहुत ज़रूरी होता है होममेड सिरप के लिए। देखिए पानी अच्छी तरह से उबाल आ गया। मैंने 1 गिलास पानी लिया, 1 गिलास पानी को हाफ गिलास पानी करना पड़ेगा, बिल्कुल हाफ गिलास। ये जो होममेड काढ़ा होता है ना, खांसी सिरप, ये बहुत ही फायदेमंद होता है। बिल्कुल आपका जो खांसी बिल्कुल ठीक हो जाएगा, 100%। मैंने खुद ट्राई किया, इसलिए आप लोगों के साथ शेयर करने जा रही हूँ मैं। अब मैं डाल दूंगी हाफ टी स्पून हनी। ये होममेड सिरप पीने से आपका जितना भी पुराना सर्दी खांसी है बिल्कुल गायब हो जाएगा। आप एक बार जरूर ट्राई कीजिए घर में बना के। आप हनी यूज़ कर सकते, या फिर हनी का जगह में आप गुड़ भी यूज़ कर सकते। गुड़ भी बहुत अच्छा होता है। देखिए जितना पानी जितना पानी मैंने लिया उससे पानी हाफ हो जाएगा, तो मैं निकालूंगी। देखिए ये होममेड काढ़ा यानी कि सिरप, खांसी सिरप बिल्कुल रेडी हो गया। जितना पानी लिया उससे हाफ हो गया, बिल्कुल हाफ करना चाहिए। जितना गाढ़ा होगा उतना ही फायदा होगा। बिल्कुल रेडी हो गया हमारा होममेड काढ़ा यानी कि सिरप बन गया। अब मैं छान लूंगी। ये होममेड काढ़ा, होममेड खांसी सिरप बहुत ही अच्छा, आप लोग ज़रूर ट्राई कीजिए, और छोटी बड़ा सब लोग पी सकते। ये काढ़ा बनाने के बाद 2 दिन तक पी सकते आप घर में रख के। पीने के टाइम थोड़ा गर्म करके हल्का गर्म पी सकते आप। ये होममेड सिरप आपका सर्दी खांसी बिल्कुल बिल्कुल ठीक कर देगा।
ये होममेड रेसिपी आपको कैसे लगा आप ज़रूर बता दीजिए कमेंट करके। और चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए एंड शेयर कीजिए। बाय फ्रेंड्स।